के साथ पकड़ो वो को निकल नहीं उधर देखिए पीछे विजन विजन डले आदमी पता करेंगे भाई Amma Heckman, please. अंदर जो है ना आपने दिया लोग दिया सांस ले बस हो गया काम आराम से सर्कुलेशन चीजें भी सीधा स्टेप छोड़ने में लगी चीज बोल सकते हैं once you are infected that's all एक मिनट माँ क्या हो गया है कोशिश करते हैं लोग वो है समझता है ओके ओके क्या इसका हो रहा है ना सीटी स्कैन ही ना जैसे ये बंद हो सकता है तो मैं जिस तरह ठीक है अभी तो कोई गाड़ी नीचे नीचे गए तो ऊपर रखेंगे ना नहीं करते कौन सा वाला देख लो कौन सा सिचुएशन है आवाज करो आ बस
देखो कौन सा अपनी जगह खड़ा और कौन सा आगे लगता है। आ गए दोनों ए मोबाइल है दोनों बड़े लेकिन फैला नहीं थोड़े धीमा है हाथ करके हो गया थोड़ा वो देना डायलॉग के देखे देना अभी एरिया में बिल्कुल सफेद हो गया बस और अब डालो ऊपर आ ठीक है अब मुंह में पी जाए पी लें ये दवाई है नीचे अंदर सुन हो जाएगा कोई मसला नहीं सुन करने के लिए ये दवाई दी और कुछ भी नहीं है राइट थोड़ा सा स्लगिश है भाई मेरे को लेफ्ट आके लग रहा है राइट वहीं खड़ा रहता है अब जाइलोकीन और दें बस अब और दें जाइलो ये दोनों करीना में रख के मार देते हैं उससे ना दोनों तरफ चला जाता है ज़्यादातर राइट पे इसीलिए एस्पिरेटिव मटीरियल भी राइट पे जाती है कोई नहीं है ऐसे भी दे दिया बस वो और जाइलोकीन दें भी चला जाएगा मैंने तो ज़्यादा सेक्शन डालने के बाद ज़्यादा सेक्शन नहीं करता तो पानी बस इसको मास्क क्यों नहीं लगाया ठीक है कोई एंडोब्रोंकियल वगैरह कहीं नहीं जहाँ तक नज़र आ रहा है धीमा है बस स्पॉट का धीमा है शायद वगैरह हो तो ये ब्लड ये तो ब्लॉक लगने से हो जाता है मामूली सा एवरेज है ठीक है अब ये लेफ्ट पे जाते हैं ये देखो हाथ की मूवमेंट ये ड्राइविंग है पूरी ये गया लेफ्ट आपको आराम चाहिए होगी जाएगा के बाहर एक मिलेगा नाक में सेक्शन अरशद अच्छा काम नहीं कर रही ये वाली लगा दें कोई एंडोब्रोंकियल वगैरह नहीं है एडिमा है वोकल गार्ड का और फाल्स वोकल गार्ड का बहुत ज़्यादा स्वॉलन है ठीक है और मूवमेंट धीमा है मूवमेंट तो ठीक है सर दोनों इतनी मूव कर रही है एडिमा है एरिया एपिग्लॉटिक एरिया और So, esophageal candidiasis has disappeared, but we had plenty of bilious fluid. This is an obstruction. change my angle a little bit. Reaching all the way.
That's what's on it. That's so pretty cool. When you're ready, sir, give me a gentle and a breath. Coughing clear for me. And once more now, gentle and a breath. Good. We're done. Breathe in there. Let's come on out. लो बेटा यस सर ले लो यस सर नहीं वो हाथ नजर आ रहा था इधर दिखाने पे अंदर गए तो हम किसी नहीं 2 मिनट से ये ले लो यस सर शायद ब्रीदिंग के बाद कभी सबर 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 लो सबर सबर रुको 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 दिया को करो नहीं होता मुझे तमाम कुछ तो तमाम कैसे खाना सुनो मोबाइल आसान तरीके से इनके दोनों अच्छे स्लो चलो बेटा इधर भी लाओ इधर गलत नहीं देखना चलो बेटा यस सर ले लो यस सर ले लो यस सर this is absolutely fine interior and 5%. ले लो बेटा यस सर so this is lower